हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में 19 सितंबर 2024 के डॉन एडिटोरियल का एक टॉपिक जिसका टाइटल पेजर एक्सप्लोजन्स है पढ़ेंगे। पेजर एक स्मॉल इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो अमूमन सरकारी लोग इस्तेमाल करते हैं, खुसूसन पुलिस वाले। पेजर की एक छोटी सी स्क्रीन होती है। जब मैसेज आता है तो वो मैसेज स्क्रीन के ऊपर ब्लिंक करना शुरू कर देता है और उसके साथ बीप की साउंड भी आती है। बाज़ पेजर सिर्फ मैसेज रिसीव कर सकते हैं, जबकि दूसरे पेजर्स मैसेज रिसीव भी करते हैं और सेंड भी करते हैं। अब सवाल ये है कि ये लोग पेजर्स क्यों इस्तेमाल करते हैं, तो इसकी दो वजूहात हैं। एक वजह तो ये है, पेजर्स के जो सिग्नल्स हैं वो स्ट्रांग होते हैं। मोबाइल फ़ोन्स की तरह ये सिग्नल ड्रॉप नहीं करते, और जहाँ पर मोबाइल फ़ोन अमूमन सिग्नल ड्रॉप कर जाते हैं, लेकिन पेजर्स वहाँ पर भी सिग्नल ड्रॉप नहीं करते। दूसरी वजह ये होती है कि पेजर्स की लोकेशन को ट्रेस करना आसान नहीं होता, इसलिए हिजबुल्लाह, हमास वगैरह पेजर्स का इस्तेमाल करते हैं। लेट्स स्टार्ट आवर रीडिंग और जानते हैं पेजर एक्सप्लोजन्स के बारे में क्या लिखा है। लेबनान वाज रॉक्ड, लबनान दहल गया। रॉक का मतलब दहलना, लरज जाना। ये पास्ट इंडेफिनिट पैसिव वॉइस टेंस है। किस बात से दहल गया? बाय अ शॉकिंग एंड सोफिस्टिकेटेड अटैक, एक सदमाती और जदीद हमले से। शॉकिंग एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है सदमाती। सोफिस्टिकेटेड भी एडजेक्टिव है और इसका मतलब होता है जदीद, पाचीदा। कब? ऑन संडे, इतवार को। इन विच हंड्रेड्स ऑफ पेजर्स एक्सप्लोडेड, जिसमें सैकड़ों पेजर्स धमाके से उड़ गए। एक्सप्लोड का मतलब होता है धमाके से फट जाना, और इसके लिए आप दूसरा फ्रेजल वर्ब इस्तेमाल करेंगे, ब्लो अप। काजिंग एट लीस्ट 9 फर्टिलिटीज, जो कम अज कम 9 अमवात का बायस बना। एटलीस्ट का मतलब कम अज कम, फर्टिलिटी कहते हैं मौत को। एंड ओवर 2700 इंजरीज, और 2700 से ज्यादा जख्मी। लबनान इतवार को एक सदमाती और जदीद हमले से दहल गया, जिसमें सैकड़ों पेजर्स धमाके से फट गए, जो कम अज कम 9 अमवात और 2700 से ज्यादा जख्मियों का बायस बना। द मेन टारगेट ऑफ द अटैक अपीयर्स टू बी हिजबुल्लाह, हमले का असल निशाना हिजबुल्लाह लगता था। बोथ द प्रो ईरान आर्म्ड ग्रुप एंड द लेबनीज स्टेट हैव पॉइंटेड द फिंगर एट इजराइल, दोनों ईरान हमायती मुसल्लह ग्रोह और लबनानी रियासत ने इसराइल को इल्ज़ाम दिया है। पॉइंट द फिंगर एट समबॉडी, ये ईडियम है जिसका मतलब होता है किसी को इल्ज़ाम देना। हमले का असल निशाना हिजबुल्लाह लगता है। दोनों ईरान हमायती मुसल्लह ग्रोह और लबनानी रियासत ने इसराइल को इल्ज़ाम दिया है। हिजबुल्लाह फाइटर्स अमंग द डेड, हिजबुल्लाह के जंगजू मरने वालों में हैं। While the Iranian ambassador in Lebanon is reportedly injured, जबकि लबनान में ईरानी सफीर खबरन जख्मी है। ये प्रेजेंट इंडेफिनिट पैसिव वॉइस है। रिपोर्टेडली का मतलब होता है खबरन, ये एडवर्ब है, इसलिए ये हेल्पिंग वर्ब के बाद और ऑर्डरनी वर्ब से पहले आया है। मरने वालों में हिजबुल्लाह के जंगजू हैं, जबकि लबनान में ईरान का सफीर खबरन जख्मी है। With more explosions reported on Wednesday, बुध को मजीद धमाकों की खबरें आई। It is clear, ये बात तो वाज़ेह है क्या, that Israel is looking to up the ante, कि इसराइल बढ़ाने का सोच रहा है। Look to का मतलब होता है सोचना, किसी चीज़ के मुतल्लिक या समझना। Up or raise the ante, ये इडियम है और इसका मतलब होता है लेवल को बढ़ाना या किसी चीज़ का लेवल अप करना। एंड लोअर हिजबुल्लाह इनटू अ लार्जर कन्फ्रंटेशन, और हिजबुल्लाह को एक बड़ी महाज अराई के लिए कायल करने का। लोअर का मतलब कायल करना, और इसके लिए आप दूसरा वर्ड लगाएंगे इंटाइस और परसुएट। कन्फ्रंटेशन का मतलब महाज अराई जंग। इवन दो बोथ साइड से, अगरचे दोनों अतराफ वाले कहते हैं क्या, दे आर नॉट इंटरेस्टेड इन अ फुल ब्लोन वॉर, कि वो एक भरपूर जंग में दिलचस्पी नहीं रखते। फुल ब्लोन का मतलब होता है भरपूर। बुध को मजीद धमाकों की खबरें आई। ये बात तो साफ साफ है कि इसराइल बढ़ाने का और हिजबुल्लाह को एक बड़ी महाज अराई के लिए कायल करने का सोच रहा है, अगरचे दोनों अतराफ वाले कहते हैं कि उन्हें भरपूर जंग में दिलचस्पी नहीं है।
The Lebanese group and Tel Aviv have been locked. लबनानी ग्रोह और तल अवीव जकड़े हुए हैं। प्रेजेंट परफेक्ट पैसिव वॉइस है। किस बात में जकड़े हुए हैं? इन अ ब्लडी बैटल ऑफ अट्रिशन, एक खूनी जंग की नदामत में। अट्रिशन का मतलब नदामत, पछतावा। कब से? एवर सिंस द ऑक्ट 7 अक्टूबर से। हमास अटैक्स टारगेटिंग इजराइल, हमास के हमले जिन्होंने इसराइल को निशाना बनाया। लबनानी ग्रोह और तल अवीव एक खूनी जंग की नदामत में जकड़े हुए हैं 7 अक्टूबर से, जब से हमास हमलों ने इसराइल को निशाना बनाया था। ऑलमोस्ट ऑल ऑब्जर्वर्स आर ऑफ द व्यू, तकरीबन तमाम मुबस्सरीन का नजरिया है दैट द पेजर अटैक रिक्वायर्ड मेटिकुलस प्लानिंग, कि पेजर हमले के लिए मुहतात मनसूबाबंदी की ज़रूरत है। मेटिकुलस का मतलब है एहतियात, और आप इसके लिए दूसरे वर्ड्स इस्तेमाल करेंगे फास्टिडियस और थॉरो, एंड अ हाई डिग्री ऑफ कोऑर्डिनेशन, और एक आला दर्जे की हम आहंगी। तकरीबन तमाम मुबस्सरीन का नज़रिया है कि पेजर हमले के लिए मुहतात मनसूबाबंदी और एक आला दर्जे की हम आहंगी की ज़रूरत है। हिजबुल्लाह रिपोर्टेडली अवॉइड्स द यूज़ ऑफ मोबाइल फ़ोन्स, हिजबुल्लाह ख़बरन मोबाइल फ़ोन्स के इस्तेमाल से इज्तनाब करता है। एंड डिपेंड्स ऑन लो टेक पेजर्स टू कम्युनिकेट, और अबलाग करने के लिए कम टेक्नोलॉजी वाले पेजर्स पर इन्हिसार करता है। डिपेंड्स ऑन का मतलब इन्हिसार करना, लो टेक का मतलब है कम टेक्नोलॉजी वाले, कम्युनिकेट का मतलब अबलाग करना या राब्ता करना। हिजबुल्लाह ख़बरन मोबाइल फ़ोन्स के इस्तेमाल से इज्तनाब करता है और कम टेक्नोलॉजी वाले पेजेस पर इन्हिसार करता है अबलाग करने के लिए। क्लियरली समवन इन तल अवीव वाज अवेयर दीज फैक्ट्स, वाज़ेह तौर पर तल अवीव में कोई इन हक़ाइक़ से आगाह था। क्लियरली एडवर्ब है और इसका मतलब है वाज़ेह तौर पर, अवेयर ऑफ, आगाह, एंड डिसाइडेड टू एक्सप्लॉइट वीकनेसेस इन द सिस्टम, और निज़ाम में कमज़ोरियों का इस्तेसाल करने का फ़ैसला किया। एक्सप्लॉइट का मतलब होता है इस्तेसाल करना। साफ साफ बात यह है कि तल अवीव में कोई इन हक़ाइक़ से आगाह था और निज़ाम में कमज़ोरियों का इस्तेसाल करने का फ़ैसला किया। बोथ बिफोर एंड आफ्टर द ऑक्ट 7 इवेंट्स, दोनों 7 अक्टूबर के वाक़ियात से पहले और बाद। इज़राइल हैज़ डिस्प्लेड ब्रेजननेस, इसराइल ने डिठाई का मुज़ाहरा किया है। ब्रेजननेस का मतलब डिठाई, एंड अ मैनिफेस्ट लैक ऑफ रिस्पेक्ट, और एक वाज़े बिला एहतराम का, किसके लिए? फॉर द सॉवरेनिटी ऑफ रीजनल स्टेट्स, इलाकाई रियासतों की आला हाकमियत के लिए। सॉवरेनिटी का मतलब हाकमियत आला। दोनों 7 अक्टूबर के वाक़यात से पहले और बाद इसराइल ने डिठाई का और एक वाज़ेह बिला एहतराम का मुज़ाहरा किया है इलाकाई रियासतों की हाकमियत आला के लिए। Its targeting of an Iranian diplomatic facility in Damascus in April, उसका एक ईरानी सफारती सहूलत का निशाना बनाना दमिश्क में अप्रैल में। Subsequent assassinations of high-ranking Hezbollah operatives and commanders, उसके बाद आला रैंकों वाले हिजबुल्लाह के कारकुनों और कमांडरों के कत्ल। द जुलाई मर्डर ऑफ इस्माइल हानिया इन तेहरान, तेहरान में इस्माइल हानिया का जुलाई कत्ल। एंड द लेटेस्ट प्रोवोकेशन इन लबनान, लबनान में ताज़ा तरीन इश्तियाल अंगेज़ी। प्रोवोकेशन का मतलब होता है इश्तियाल अंगेज़ी। शोज़ दैट, जाहिर करती है कि वाइल इज़राइल पब्लिकली स्पीक्स ऑफ नॉट वांटिंग टू एक्सपैंड द वॉर, जबकि इसराइल अवामी तौर पर कहता है कि वो जंग को वसी या फैलाना नहीं चाहता। इट्स एक्शंस सजेस्ट अदरवाइज, इसकी कार्रवाई कुछ और बोलती हैं। अप्रैल में दमिश्क में इसका ईरानी सफारती सहूलत का निशाना बनाना, माबाद आला रैंक वाले हिजबुल्लाह के कारकुनों और कमांडरों के कत्ल, तेहरान में इस्माइल हानिया का जुलाई में कत्ल, और ताज़ा तरीन लबनान में इश्तियाल अंगेज़ी, ये जाहिर करती है कि इसराइल जो अवामी तौर पर कहता है कि वो जंग को वसी नहीं करना चाहता, लेकिन उसकी कार्रवाइयाँ कुछ और बताती हैं। ईरान इज़ येट टू रिस्पॉन्ड टू द हानिया असैसिनेशन, ईरान को अभी हानिया के कत्ल का जवाब देना है।
एंड इट इज़ क्लियर, और ये बात वाज़ेह है क्या, दैट तल अवीव इज़ डेयरिंग तेहरान एंड इट्स एलीज इन द एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस, कि तल अवीव तेहरान और उसके इत्तेहादियों को मज़ाहमत के महवर में ललकार रहा है। डेयर का मतलब यहाँ पे ललकारना, चैलेंज देना। किस लिए? टू मेक द नेक्स्ट मूव, अगला फैसला करने के लिए। ईरान को अभी हानिया के कत्ल का जवाब देना है, और ये बात आया है कि तल अवीव तेहरान और उसके इत्तेहादियों को मज़ाहमत के महवर में ललकार रहा है कि वो अगला फैसला करें। दिस डेंजरस ब्रिंकमैनशिप इज़ लाइकली टू ड्रैग द रीजन, ये ख़तरनाक बदमाशी शायद पूरे इलाके को खींच ले। ब्रिंकमैनशिप का मतलब बदमाशी है, लाइकली का मतलब शायद, ड्रैग का मतलब खींचना, पुल, एंड द ग्लोबल इकानमी, और दुनिया की मईशत को किसमें, इनटू अ वर्टेक्स ऑफ वायलेंस एंड इंस्टेबिलिटी, तशद्दुद और अदम इस्तेहकाम के भंवर में। वर्टेक्स का मतलब भंवर, इसके लिए आप दूसरा वर्ड इस्तेमाल करेंगे विल विंड और विल पुल। ये बदमाशी शायद पूरे इलाके को खींच ले और दुनिया की मईशत को तशद्दुद और अदम इस्तेहकाम के भंवर में धकेल दे। अमेरिकाज एफर्ट्स फॉर अ सीज़फायर इन गज़ा, गज़ा में अमेरिका की जंगबंदी के लिए काविशें, विच वुड लीड टू रीजन वाइड डी एस्कलेशन, जो इलाका भर में कमी करवाती। यहाँ पे लीड जो है ये काजेटिव वर्ब है, और डी एस्कलेशन का मतलब है तनाव में कमी, जंग में कमी। आर फार्सिकल टू से द लीस्ट, सबसे अहम बात ये बड़े मज़ाक़ खेज़ हैं। फार्सिकल एडजेक्टिव है और इसका मतलब मज़ाक़ खेज़ या मज़ाहिया। से द लीस्ट ये ईडियम है जिसका मतलब सबसे अहम बात यह है। एज US diplomats appear to be pleading Israel's case at every forum, जैसा कि US के सफारतकार हर फोरम पे इसराइल के केस की इल्तिजा करते नजर आते हैं। प्लीड का मतलब होता है इल्तिजा करना। इंस्टेड ऑफ बीइंग इम्पार्शियल मीडिएटर्स, इसकी बजाय कि वो गैर जानबदार सहूलतकार होते। गैर जानबदार, न्यूट्रल, अनबायस्ड, और मीडिएटर्स का मतलब सहूलतकार। गज़ा में एक जंगबंदी के लिए अमेरिका की काविशें जो इलाका भर में तनाव में कमी कराती, सबसे अहम बात बड़ी मज़ाक़ खेज़ है, क्योंकि US के सफारतकार हर फोरम पर इसराइल के केस की इल्तिजा करते नजर आते हैं, इसकी बजाय कि वो गैर जानबदार सहूलतकार होते। इजराइल हैज़ सेंट मिक्स्ड सिग्नल, इसराइल ने मिले जुले इशारे भेजे हैं। सेइंग इट डज नॉट वॉर, वो कहता है कि वो जंग नहीं चाहता, बट इज़ रेडी टू कन्फ्रंट हिजबुल्ला, लेकिन वो हिजबुल्ला से महाज अराई के लिए तैयार है। संडेज पेजर ब्लास्ट्स डिड नॉट सीम लाइक अ पीस ऑफरिंग, इतवार के पेजर धमाके एक अमन की पेशकश नहीं लगते। इसराइल ने मिले जुले इशारे भेजे हैं, वो कहता है कि वो जंग नहीं चाहता, लेकिन वो हिजबुल्ला के साथ महाज अराई करने के लिए भी तैयार है। इतवार के पेजर धमाके एक अमन की पेशकश से नहीं लगते। इजराइल कैन फायर द फर्स्ट शॉट इन अ न्यू रीजनल वॉर, इसराइल एक नए इलाकाई जंग में पहल कर सकता है। बट वेयर सच अ कॉन्फ्लैग्रेशन लीड्स विल बी इन नो वंस कंट्रोल, लेकिन वहाँ पर ये जंग की आग किसी के भी काबू में नहीं होगी। इसराइल एक नए इलाकाई जंग में पहल कर सकता है, लेकिन वहाँ पर होने वाली जंग की आग किसी के काबू में ना होगी।